Have you marked your presentee? Everyone, have you done with the presentee? Ma'am. Yes? Okay. So let's start. As Gurman is there and you four are very regular students. So I will agar ek hi hai to nahi sikhana hai and I'm not going to do that. Okay, so like usual, we will start with third standard. We will start with third standard and then standard fourth. So Gurman, we have started your lesson number four, that is our first school. In that we have done with who is there in our family, what their names you have told me, and what relationship you have with them, that also you have told me. And we have completed this also, the names of two family members and their relationship. Okay. And we have learned about Anwari's family, where what we have learned, ke unka jo bhi business hai, their children and grandchildren are following that only. Okay. Now. Okay. Where this also we have done. When I'm sad, I go to my mother, you told me, right? Yes, Gurman, you can hear me. Yes, Gurman is there. Can you hear me, Gurman? Yes, ma'am. Okay, please do reply, huh, whenever I'm asking. So our lesson is to be finished today. The last part jo bhi hai, wo hum complete karenge, that is C. Everyone removes their shoes before entering the house. Yes. Ye jo hai wo kahan ki hai, kahan ka bataya gaya hai? This is the practice in Surekha's family. Kya bataya gaya hame? Ki Surekha ke family mein जब भी कोई पर्सन या फैमिली मेंबर हो या भी कोई भी हो वो क्या करते हैं, घर में जाने से पहले अपने चप्पल जूते बाहर निकाल के जाते हैं. व्हाट अबाउट योर फैमिली, डू यू आल्सो फॉलो द सेम गुरमान? यस मैम. यस, आप भी जूते चप्पल उतार के घर में जाते हो? यस. Mostly, yes, mostly in our Indian tradition, we are following this rule only. Everyone, sab log iska answer batayenge? Yes. Yes, okay. Yes, see, please do answer. Jab bhi main third standard ka le rahi hu, so this should not happen ki aap log chup baithe ho aur aap log kuch answer nahi kar rahe ho. You should take part, okay? Sometimes, see, we are following NCERT syllabus, sometimes what happened? कि ये जो third standard का syllabus है, शायद आपके third standard में ये नहीं होगा. तो आपको कुछ अलग, कुछ और informative सीखने मिलेगा. And see, NCERT सीखना, आपके school के अलग-अलग books होंगे. Yes, I accept that. But, जो भी आप fifth standard से आगे जाओगे, now till you are in fourth, that's why your CBSC schools are following their own pattern. Okay, they are following the NCERT pattern only, but they are a sequence of lesson or the main syllabus is same, but sequence of lesson or the types of lesson are somewhat different. But when you will be in your standard fifth, from your standard fifth to standard 10th, आपको NCERT का ही syllabus follow करना है. And वो सबके लिए same होता है, वो school के हिसाब से बदलता नहीं. So, better, आप अभी से NCERT का पढ़ना शुरू करो, okay? जो भी I am teaching you. Okay. Yes. So, let's see. Some of Surekha's friends enter her house without removing their shoes. Surekha's grandfather gets angry at that. देखिए, हमने क्या देखा अभी कि सुरेखा की जो फैमिली है उनकी एक आदत है कि वो लोग हमेशा अपने घर में जाते वक्त उनके जो भी चप्पल या फिर जूते है वो बाहर निकाल के जाते हैं.
लेकिन सुरेखा के जो कुछ कुछ दोस्त थे उन्होंने क्या किया, वो चप्पल या अपने जूते ना निकालते हुए अंदर गए, घर के अंदर गए, सुरेखा के घर के अंदर गए। तो सुरेखा के जो ग्रैंडफादर है ही मस्ट बी दादाजी या फिर नाना जी, वो गुस्सा हुए। आर देर एनी पर्टिकुलर प्रैक्टिस फॉलो बाय योर फैमिली, व्हाट आर दोस? सो जैसे घर के अंदर जाते वक्त जूते बाहर निकालना, ये एक आदत है और उनके घर में सबको ये फॉलो करनी होती है। तो क्या आपके घर में ऐसी कोई आदत है या फिर ऐसी कोई चीज है जो सबने फॉलो करनी होती है? रेज योर हैंड फॉर दिस, रेज योर हैंड फॉर दिस रिद्धिश्री। यस यस रेज योर हैंड्स। हाँ रिद्धिश्री बोलो। यस मैम। आई एम आस्किंग कि ऐसी कौन सी आदतें हैं जो आपको सबको फॉलो करनी ही है? गुरमान सी यू डिडंट गॉट माई क्वेश्चन। जय सुधा। मैम वॉश हैंड्स आफ्टर मील अंटिल वी डोंट वॉश डोंट टच इट यस एनीवेयर। ओके वेरी गुड। सी जयसुधा की फैमिली में ये फॉलो किया जाता है कि आफ्टर मील आपको अपने हाथ वॉश ही करने हैं, अगर नहीं किया तो दे कांट टच एनीथिंग इन देयर हाउस। ओके लाइक दिस अगर कोई प्रैक्टिस आपके घर में फॉलो की जा रही है, सो टेल मी, आई एम आस्किंग अबाउट दैट। यस गुरमान प्लीज। बोलो इज देर एनी सच प्रैक्टिस लाइक इन सुरेखा's हाउस दे आर रिमूविंग देयर शूज वाइल एंटरिंग द हाउस, राइट? सो इज देर एनी अदर प्रैक्टिस लाइक किसी के घर में प्रेयर टाइम इज फिक्स एंड दैट प्रेयर टाइम एवरीवन हैज टू बी प्रेजेंट ओवर देयर फॉर द प्रेयर लाइक दैट। एनी अदर प्रैक्टिस इज देयर विच इज फॉलो बाय योर फैमिली मेंबर्स और इट इज देयर इन योर फैमिली? इज देयर एनीथिंग? इफ नो वी विल मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। नो ओके फाइन। नाउ विच प्रैक्टिसेस यू एंड योर फैमिली डू टू कीप योर हाउस एंड द सराउंडिंग क्लीन? ये सबने मुझे बताना है एक एक करके। रेज योर हैंड। आई एम आस्किंग कि आपका घर एंड उसके आजू बाजू का जो सराउंडिंग है टू कीप दैट क्लीन विच प्रैक्टिसेस यू फॉलो? आप कौन कौन सी चीजें करते हो जिससे आपका घर और सराउंडिंग क्लीन रहे? मैम यस वी डोंट जयसुधा थ्रो गार्बेज एनीवे। वेरी गुड। गुरमान आप बोलिए। यस रिद्धिश्री रिद्धिश्री प्लीज। यस कैन यू हियर मी? रिद्धिश्री बोलो। यस आई एम ऑडिबल एवरीवन। यस मैम यू आर ऑडिबल। ओके यस वी आर शेयरिंग द यूट्यूब लिंक्स। सी और जो भी हमारा क्लास रिकॉर्ड होता है उनको यूट्यूब में यूट्यूब में अपलोड होने के लिए वी रिक्वायर सम 2 to 3 days फ्रॉम द क्लास एंड दैट आफ्टर अपलोडिंग ओनली यू विल गेट द लिंक। सो वी हैव सिलेक्टेड सम पीपल फॉर अपलोडिंग, सो सून यू विल गेट द लिंक। ओके यस एवरी वन। रिद्धिश्री कैन यू हियर मी? यू हैव रेज योर हैंड, प्लीज टेल मी द आंसर।
What practices you all follow to keep your surrounding clean? Tell me. Gurman, आप बोलिए. क्या क्या करते हो आप अपना? Okay. फिर से सुनिए. What practices you follow to keep your house and surrounding clean? आपका घर और उसके आजू बाजू का जो भी सराउंडिंग है उसको क्लीन रखने के लिए आप क्या करते हो? बोलो. बिन में जाते. यस. और वेरी गुड. वी थ्रो अवर गार्बेज इन द डस्टबिन. वेरी गुड. ओके ओके. यस रिद्धि श्री, आई थिंक देर इज सम नेटवर्क इश्यू. आर यू नॉट एबल टू हियर मी? ओके. योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, डज एनी मेंबर ऑफ योर फैमिली हैव एनी पर्टिक्युलर हैबिट लाइक लाफिंग लाउडली और सिंगिंग व्हेन दे आर हैप्पी? इमिटेट देम. आपके फैमिली में कोई ऐसा मेंबर है जिसको एक एक आदत है, जैसे कि जो जोर से हंसना, लाफिंग लाउडली, या फिर लाइक खुशी होने के बाद गाना? यस yes, किसी को ऐसी आदत है आपके घर में? नो नो. ओके फाइन. How do you show respect to elders in your family? Look around to see how others show respect. अभी बताइए मुझे, आप अपने से बड़े लोगों को, जो भी आपके माता पिता है, देन आपके दादा दादी है, नाना नानी है, उनका रिस्पेक्ट कैसे करते हो? लाइक सम टच देयर फीट. ओके, आप किस तरह उनका रिस्पेक्ट करते हो बताइए मुझे, एक एक करके. जो भी आपके एल्डर है, हाउ डू यू रिस्पेक्ट देम? उनको पैर हाथ लगाकर नमस्ते कर. वेरी गुड. यस, और बताइए जयसुधा, आप बोलो. मम्मी टच देयर फीट. ओके. एंड There is one way also, like ये भी आप कर सकते हो कि उनको respectfully उनसे बात करना, उनको respect देके उनसे बात करना. Yes, yes रिद्धि श्री बोलो. Yes ma'am. Yes रिद्धि श्री, I think रिद्धि श्री आपका माइक ऑन नहीं हो रहा है. Is there any issue with that? I do not disobey the verse. I didn't get you. What you said? I do not disobey the verse. Okay, I do not disobey the words. Very good. Sarvesh, आप बताइए किस तरह आप अपनी अपने से बड़े लोगों की रिस्पेक्ट करते हो? कुछ लाके देना. Okay, very good. उनको जो चाहिए वो लाके देना. यस वेरी गुड ऑल ऑफ यू. नाउ व्हेन द ओल्ड वेयर यंग, आस्क एनी ओल्डर मेंबर ऑफ योर फैमिली टू टेल अ फनी इंसिडेंट ऑफ ही ऑफ हर और हिज चाइल्डहुड. तो आपके घर में आपके मम्मी पापा या फिर आपके अगर दादा दादी है, तो उनके बचपन की कोई भी चीजें जो उन्हें पसंद है, या फिर कोई ऐसा इंसिडेंट जो उन्हें याद है, वो आपको उनसे पूछना है. ओके ना. ओके. सो गुरमान, हियर वी हैव डन विद योर लेसन नंबर 4 आल्सो. ओके, अंडरस्टूड एवरीथिंग? ओके मैम. यस, एवरीथिंग इज बीइंग अंडरस्टूड. कुछ डाउट है गुरमान तो पूछिए. इज देयर एनी डाउट, या फिर कोई पार्ट नहीं समझ में आया? सी टिल सी, जब तक हमें बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स नहीं मिल जाते, हर एक
बैच में अगर 9 to 10 स्टूडेंट है सो वी तब हम अलग अलग क्लासेस ले सकते हो ओके लेकिन जब तक नहीं मिल जाते वी हैव टू कंटिन्यू बाय दिस वे ओनली कि हमें ये सेकेंड थर्ड फोर्थ के क्लासेस एक साथ ही लेने होंगे ओके एंड आई थिंक देर इज नो इशू सी वॉट इज द रोल कि बच्चे को उसका बेसिक भी आना चाहिए ड्यू टू द पैंडामिक सिचुएशन आपने लास्ट के टू ईयर्स स्कूल अटेंड नहीं किया है सो आपका जो बेसिक है जैसे कि थर्ड एंड सेकेंड का आपको बहुत कुछ नहीं पता है जो फोर्थ वाले बच्चे हैं जो थर्ड वाले हैं उनको फर्स्ट एंड सेकेंड का बहुत कुछ नहीं पता है सो वी आर फॉलोइंग दिस रूल बाय कंबाइनिंग के क्या हो रहा है कॉम्बिनेशन में आप लोग आगे का भी सीख रहे हो और पीछे का भी सीख रहे हो सो एंड अपना खुद का भी सीख रहे हो सो इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू ओनली राइट यस यू आर एंजॉइंग दिस राइट यस यू ऑल आर एंजॉइंग दिस वे कि आप फोर्थ का भी आंसर कर पा रहे हो थर्ड का भी आंसर कर पा रहे हो यस और नो यस ओके गुड सो लेट्स मूव टू स्टैंडर्ड फोर्थ स्टैंडर्ड सॉरी हमने लास्ट लेक्चर में द स्टोरी ऑफ अमृता दिस लेसन वी हैव स्टार्टेड स्टैंडर्ड फोर्थ डू यू रिमेम्बर कि हमने पढ़ा था कि खेजाड़ली नाम का एक गांव था ओके जोधपुर के राजस्थान के यहाँ जहाँ पे यस इट्स एनिमल्स एंड प्लांट्स स्टोरी ओके यस सो हमने क्या देखा था कि वो जो वहाँ के जो लोग हैं वो एक रूल फॉलो करते थे जो भी उनके जो भी पूर्वज थे एल्डर्स थे वो कहा करते थे कि अगर पेड़ है तो हम है ओके सो दे वर फॉलोइंग द सेम थिंग वो हमेशा प्लांट्स एंड एनिमल का बहुत अच्छे से ध्यान रखते उन्हें कोई हार्म नहीं पहुंचाते तो हमने देखा था कि अमृता एक ऐसी लड़की थी जो पेड़ों से बहुत प्यार करती थी एंड जब वो बड़ी हुई तब राजा ने जब आदेश दिया कि पेड़ों को काटा जाए तो उसने अपनी बेटियों के साथ पेड़ों के लिए जान दे दी ओके दिस टिल हियर वी हैव डन नाउ ट्रीज इन डेंजर सी टाइम वेंट बाय अमृता वाज नाउ ग्रोन अप ओह नो सॉरी वी हैव डन दिस आल्सो यस देन हमने देखा कि उस राजा ने अपना जो आदेश था वो पीछे ले लिया और उसने ये वहां पे फरमान लगाया कि कोई भी पेड़ों को या एनिमल्स को हर्ट नहीं करेगा कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा नाउ टेल मी डू यू रिमेम्बर दैट इन क्लास 3 यू हैड मेड अ ट्री योर फ्रेंड हाउ इज योर फ्रेंड नाउ okay if you are following this rule so let it be don't let not discuss about the same we say let's discuss about the next one why don't you make a new friend this year have you seen your friends the trees change in some ways in different months or year now tell me agar aapke ghar ke samne last lecture mein aap sabne mujhe bataya tha ki you have trees in your surrounding and all right सो टेल मी वन थिंग क्या ये जो पेड़ है उनको आप रोज देखते हो जैसे आप अपने फ्रेंड से रोज मिलते हो उन ये जो पेड़ है आपके सामने वो आपके रोज नजर में आते हैं यस ओके ओके सो नाउ आंसर माय क्वेश्चन हाँ डज द ट्री फ्लावर जो भी पेड़ के बारे में आप एक पेड़ डिसाइड कर लो जिसके बारे में आप मुझे अभी आंसर करोगे सब लोग हाँ जैसे कि अपने अब सबने मुझे बताया था कि आपके घर के सामने कोई ना कोई तो पेड़ है तो मुझे बताइए डज द ट्री फ्लावर उस पेड़ को फूल आते हैं क्या नो ओके नो
No, for Riddhishri. Jay Sudha, what about you? Ma'am, yes, can I say? Yes. Ma'am, yes. Ma'am, aate hai. Okay. Others, please do reply. Is driving ko jhaar ke aate. Okay, yes, I am asking ki jo bhi aapne mujhe last lecture mein bataye the na ped, usme se ek decide kar lo. And उसी एक पेड़ के बारे में मुझे अभी बताना है. ओके, सो यू हैव डिसाइडेड ना सर्वेश एंड रिद्धिश्री आल्सो. गुरुमान एंड जयसुधा, व्हाट अबाउट यू? दक्ष आल्सो हैज टोल्ड. मैम, कैन यू रिपीट द क्वेश्चन? आई एम आस्किंग के सी, लास्ट लेक्चर में आपने मुझे बताया था ना कि आपके घर के सामने कौन कौन से पेड़ है. तो आई एम आस्किंग के डू द ट्री बेयर फ्लावर्स, उसके फूल आते हैं उस पेड़ को? No, ma'am. No, okay. Next question for all of you. Wait, Do the flower remains on the tree throughout the year? And now, Daksh and सर्वेश, दिस इज फॉर यू. आपने बोला है कि आपके घर के सामने वाले पेड़ को फूल आते हैं. ओके, सो बताइए मुझे कि वो फूल हमेशा के लिए पूरे साल भर रहते हैं क्या पेड़ पे? नो नो. ओके, इन विच मंथ डू देयर लीव्स फॉल? कौन से मंथ में उसके लीव्स गिरने लगते हैं? दिस इज फॉर एवरीवन. कौन से मंथ में आपके पेड़ के लीव्स गिरने लगते हैं? हैव यू ऑब्जर्व? स्प्रिंग एंड ऑटम. ओके, कभी ऑब्जर्व किया है तो बताइए मुझे. मैम, मैंने ऑब्जर्व की. वेरी गुड मैम. मैम, दे फॉल इन विंटर एंड स्प्रिंग. ओके, डू फ्रूट्स ग्रो ऑन द ट्री? जो भी पेड़ आपके घर के सामने है, जो भी पेड़ के बारे में आप मुझसे अभी बातें कर रहे हो, उसमें फल आते हैं? मैम, मेरे पार्क के ट्री में फल आया, बनानास. ओके, मैंगो ट्री में आए. मैम, माय मैंगो, मैम, इन द ब्लैकबेरी ट्री, ब्लैकबेरीज के. ओके, सो दैट ब्लैकबेरी डजंट बेयर फ्लावर्स. जय सुधा. नो मैम. ओके, मैम, आई हैव नेवर नोटिस्ड. ओके, एक्चुअली दे हैव. ओके, उनके होते हैं. लाइक हमारा रोज या इसकी तरह बड़े बड़े नहीं होते, बट दे डू हैव फ्लावर्स विच आर स्मॉलर इन साइज, विच आर व्हाइट इन कलर. ओके, ओके, यस. इन विच मंथ डू दे ग्रो? अभी ये जो पेड़ पेड़ पे फ्रूट्स आए हैं, कौन से मंथ में आए हैं? हम समर. समर में. यस एवरीवन, मैंगो, ब्लैकबेरी आल्सो, वी आर वी कैन एंजॉय देम इन समर. समर एंड रेनी. ओके, नाउ हैव यू ईटन दिस फ्रूट्स? यस राइट. यस मैम. ओके, यस मैम, मी एंड माय फैमिली. Very good. Now, some time back, you have read in the newspapers or seen on TV how some film actors had to face legal action for hunting a black buck. आपने कभी ये सुना है? आपने टीवी पे देखा होगा, न्यूज में पढ़ा होगा कि कुछ फिल्म एक्टर्स को ब्लैक बक की शिकार करने के लिए कुछ सजा दी गई एंड उनपे कुछ लीगल एक्शन दिया लिया गया. मैम, व्हाट इज ब्लैक बक? आई डोंट नो अबाउट ब्लैक बक. ब्लैक बक एक हिरन की तरह एक एनिमल होता है. जो ये जो लोग हैं, अभी हम जो बिश्नोई समाज के बारे में पढ़ रहे हैं, हम जब अभी वो जो राजस्थान में कम्युनिटी है, वो लोग उसकी जैसे कि पेड़ों की बहुत अच्छी केयर करते हैं एंड उनको
लाइक दे डू नॉट हार्म देम, तो वो उस वो जो व्हाट आई वाज यस व्हाट्स द नेम ब्लैक बक यस वो जो ब्लैक बक है उन्हें भी वो लाइक उनको अगर हंट करते हैं तो बहुत ज्यादा वो लोग ऐसे मानते हैं कि वो हमारे बहुत नजदीक है एंड हम उनकी पूजा करते हैं, इस तरह उनका मानना है. तो उन लोगों ने ये जो फिल्म एक्टर्स है उन पे केस कर दिया था क्योंकि उन्होंने उनका शिकार किया था. ओके आई एम गोइंग टू शो यू जस्ट वेट हाउ डज अ ब्लैक बक लुक्स. Ma'am, we see TV so on weekends, so I don't know. Yes, wait. I think उसको बारा सिंगा कहा जाता है हिंदी में. I'm not sure, but okay, this is black buck. Yes, देखा सबने. Yes, everyone? It's gorgeous. Okay, yes, it is. Now, tell me, why do people hunt? What do you think? Ye log shikar vagera kyun karte hai? Why do people hunt? Ma'am, to eat them or to sell their precious things. Very good, yes. And for some people, it is like hobby. Ye jo बहुत से राजा महाराजा वगैरह होते हैं उनके लिए तो दिस इज लाइक हॉबी एंड ऑल राइट. नाउ दे डज नॉट एग्जिस्ट फॉर लाइक बहुत सारे नहीं है अभी लेकिन पहले के जमाने में जब दे वर एग्जिस्ट तो वो क्या करते थे उनकी हॉबी के लिए वो इन एनिमल्स के शिकार करते थे. सो आपका आंसर बहुत राइट है. यस टू दे ईट देम एंड they can also yes okay they can also share or sell the precious things which were obtained by like hathi ke daanton ko becha jata hai, bahut animals ke skin ko becha jata hai. Okay, there are rules against hunting of some animals. People can be punished for hunting. Why do you think there is this punishment? See, to aise kuch rule hai ki in animals ka hame shikar nahi karna hai, to unke liye hamari government ne kuch rule banaya hai. Okay, and agar aap fir bhi shikar karte ho to aapke liye saza hai. So what do you think ki kyun punishment honi chahiye? मैम क्योंकि अगर हंट करते जाएंगे तो वो एक्सटिंक्ट हो जाएंगे एनिमल्स और प्रीशियस एनिमल्स को भी अगर हंट करते जाएंगे तो वो भी एक्सटिंक्ट हो जाएंगे इसलिए सजा. यस अगर सजा है तो लोग डरेंगे कि हाँ हमें नहीं करना चाहिए. अगर सजा नहीं है तो दे विल लाइक उनको कोई फेयर ही नहीं रहेगा. यस टॉक टू योर ग्रैंड पेरेंट्स एंड फाइंड आउट which bird did they see around them when they were of your age. Okay, you can ask to your grandparents ki jab wo aapke jitne the to unhe apne aas pass kaun se birds dikhai dete the. Wo according to area jahan pe jo native bird paya jata hai unhone wo dekha hoga. Have the number of some of these birds become less. आप अपना सोचिए. कीप इट असाइड अबाउट द ग्रैंड पेरेंट्स. नाउ टेल मी विच बर्ड्स यू आर सीइंग फ्रॉम योर अर्ली एज. ये जय सुधा मैम पिजन क्रो एंड पैरट. ओके स्पैरो पिजन क्रो मैना कुकू. ओके सो व्हाट डू यू थिंक जो भी आप छोटे थे. यस यू आर चिल्ड्रन
Now also you are coming in the category of children, but tell me, like आप जब first में थे तब आपके सराउंडिंग में जितने बर्ड्स दिखते थे क्या उतने नंबर ऑफ बर्ड्स अभी भी दिखाई पड़ते हैं? Yes ma'am, pigeon और crow अभी भी दिखाई देते हैं। Yes, but what about the others? Like yes, I am asking कि वो भी दिखाई देते हैं। वो भी दिखाई देते हैं। Yes, और उनका नंबर सेम है, उतने ही दिखाई देते हैं आपको? No ma'am, थोड़े ज्यादा हो। No ma'am, a bit more. Now bit more or less? Ducks? More. Okay. So you are living in a very nice area, I must say. Yes, Ducks? Ma'am, pigeons ज़्यादा रहते हैं मुंबई में क्योंकि उनका original place है cliffs, उधर ही रहते हैं वो। Yes, I'm also from Maharashtra. Navi Mumbai, but in my area I would say ki jaise ki humne bachpan mein dekha hai ki jis tarah se sparrows and pigeons hamari khidkiyon pe ya fir gallery mein aake baithte the, now we are unable to see them. Wo bahut kam ho gaye hai, I must say ki wo bahut kam ho gaye hai. Ma'am, sare birds main dekhe wo kam hua hai, par ek bird pigeon wo zyada hua. Okay. Are there some birds or animals which they cannot see anymore? So agar aapke grandfather ko pucha jaye ki unka like see unka bahut saal ho chuke hai unhe jeete hue, to unhone jo birds unke bachpan mein dekhe honge shayad wo kam ho gaye honge ya fir kuch to aise hi honge, aise bhi honge jo abhi present hi nahi hai, they have become extinct. Okay, so here let's have one example. Shanti's grandfather told her that when he was a small child, he saw more birds like sparrows and myna than he sees today. Can you make two guesses why their numbers have become less? See, Shanti ke grandfather ne kya kaha ki jab wo chote the to wo chidiya aur myna bahut sare unhone dekhi hai, लेकिन अब उन्हें लगता है कि वो कम हो चुकी है. सो कैन यू फाइंड आउट और कैन यू टेल मी अ रीजन बिहाइंड दिस, व्हाई दिस मस्ट हैव हैपेंड? एंड मे बी एनिमल्स हैव ईटन देम. ओके, व्हाट अदर्स थिंग बताइए सब लोग. Jayasudha, what you think? They might have done migration. Okay, this can also happen. What about others? There can be any possibility. You can suggest. What do you think? आपको क्या लगता है? I think have you heard about the radiations or what? Have you heard about the radiation? Radiation ये word सुना है आपने? Yes, as we are all using internet and all these technologies, our mobile are like they are running through a kind of a signal or a radiation which we are receiving from the towers which are we have placed all over. Okay, so wo jo bhi every jagah pe jo bhi towers lagaye gaye hain unse kuch radiations nikalte hain which are very harmful for the human beings also. Okay, wo hamare liye bhi harmful hai jisse kuch disability ho sakti hai and all. So sochiye ki wo chote chote birds ke liye kitne harmful ho sakte hain. Okay, so wo क्या हो रहा है, ये जो रेडिएशन है वो हमारे इंटरनेट यूजर्स की वजह से रेडिएशन बढ़ रहे हैं एंड इट इज हार्मिंग. उससे वो जो एक रेडिएशन के जो वेव्स निकलते हैं उससे ये जो स्पैरोज वगैरह है वो लाइक दे आर डाइंग, वो उससे दे आर डाइंग बिकॉज ऑफ दोज रेडिएशन एंड ऑल, एंड इसी वजह से वो कम हो रहे हैं. मैम, मेरे ग्रैंडपा के हाउस में एक बार एक मंकी नेटवर्क रूप में बैठा और वो मर गया मैम. यस, ये भी बहुत बार होता है. आप देख सकते अभी भी आप देख सकते हो कि जो हमारे वायर्स रहते हैं
इलेक्ट्रिसिटी के, उन पे बहुत सारे पीजन्स, मोस्टली पीजन्स एंड क्रोज बैठे हुए रहते हैं. एंड जब भी नाउ वी आर द इन द रेनी सीजन, रेनी सीजन में तो ये बहुत बार होता है कि कोई भी क्रो बैठ जाता है किसी भी इलेक्ट्रिकल वायर पे एंड वो लाइक शॉर्ट हो जाता है वहां पे, या उस इट गेट मैम सच इंसिडेंट वी ओ व्हाई हैपेंड इन रेनी सीजन. यस एक्चुअली व्हाट हैपेंस सी लाइक एवरी टाइम वो सब ड्राई रहता है. एंड आपको पता है कि जब हमारे हाथ या हाथ गीले रहते हैं या कोई भी चीज गीली रहती है, सो वो इलेक्ट्रिसिटी जल्दी कैप्चर कर लेती है एंड इट कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी वेरी फास्ट. सो दैट टाइम ओनली इन द मोस्टली इन द रेनी सीजन वो कभी कुछ वायर कट हो जाता है या फिर लाइटनिंग होता है, तब दैट हैपन्स विद द वायर्स एंड दैट एनिमल विच आर सीटिंग ऑन द सेम गेट इलेक्ट्रोक्यूटेड. ओके थैंक यू मैम फ्रॉम क्लियरिंग अ डाउट. ओके द खेजड़ी ट्री वॉज द मोस्ट कॉमन ट्री दैट ग्रू इन अमृताज विलेज. Which kind of trees can you see a lot of in your area named to such trees? बताइए मुझे आपके यहाँ पे आपके एरिया में. आई एम आस्किंग अबाउट एरिया. हाँ लाइक वेयर यू आर लिविंग इन लाइक मैम मैंगो बनाना. वेयर आर यू फ्रॉम जयसुधा? मैम गुजरात. ओके इन गुजरात ऑल्सो मैंगोज आर मोर. आई थॉट ओनली we have more varieties of mango or what. Very good. And Riddhishri, what about you? Which plants? Daksh, in your area, which plants you are able to see? Gurman? Mango. Mango. Yes, mango. Gurman, what mango about mango. You? Okay, Riddhishree. Yes, Gurman. आप बताइए हमें कि पंजाब में कौन से पेड़ ज्यादा है जो हम दिखाई पड़ते हैं, बताइए. वावा. वावा. Okay. And Sarvesh, what about you? इन द एरिया वेर आर यू फ्रॉम लाइक कहा आप जहाँ से हो वहाँ पे कौन कौन से टाइप के पेड़ कौन से पेड़ सबसे ज्यादा देखने मिलते हैं? बड़े वाले बड़े बड़े वाले. यस बड़े बड़े वाले. यस बड़े वाले. बट Which trees we call them tree, right? जो बड़े पेड़ होते हैं उनको ट्री बोला जाता है. तो कौन से ट्रीज दिखते हैं आपके यहाँ पे? मैंगो, कोकोनट, मैंगो, मैंगो एंड कोकोनट. ओके. खेजड़ी ट्री इज फाउंड मेनली इन डेजर्ट एरिया. इट कैन ग्रो विदाउट मच वाटर. Its bark is used for making medicines. So anyone knows? Jayasudha, do you know the khijadi tree? What it is? No, ma'am. Okay, I don't. I also don't have idea about that. Let's Google it. Anyone knows? क्या होता है ये पेड़? No, ma'am. Okay, because. I have not been to that place. कभी भी नहीं मैंने देखा है. So I don't have that idea. Actually, I'm reading and listening this name first time. Okay, let's see. हाँ. ये book के अंदर मैं पढ़ा मैम भाई के book के अंदर. Okay, actually उसके लिए कोई और name नहीं दिया गया है. Look at this. सब लोग अपना कैमरा बंद करेंगे. दिस इज द ट्री. ओके यस उस पे फल भी आते हैं. इट बेयर फ्रूट आल्सो. ओके इज दैट खेजड़ी ट्री मैम? यस
According to the Google, I don't know exactly. Yes. The Khejadi tree is found mainly in desert areas. वो हमेशा desert areas में ही मिलते हैं. It can grow without much water. और वो desert area में इसलिए पाए जाते हैं कि उन्हें बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती. Its bark is used for making medicine. Okay, yes. ये medicinal use के use है इसका. उसका जो bark है, उसका medicines बनाने में use होता है. People cook and eat this its fruits, beans. Okay, उसमें beans आते हैं. And is it green tree? Yes. Is it bean tree? Yes, I think as now it is saying कि beans आते हैं तो let's see हाँ कि उसे the common language या फिर English में क्या कहा जाता है. Then only we will get to know कि what it is. Sure, ma'am. Sure. Yes. Okay. The English name is Prosopis. Okay, now it is showing the images. See, this kind of fruit it has. Have you ever seen this kind? No, ma'am. Okay, actually, I also did not. Okay, let it be. So let's learn about that. Okay, its name is Prosopis cosmus. Yes? Its name is Prosopis cosmus. Okay. So its wood wo cooking uske jo bhi fruits hai usko cooking ke liye use kiya jata hai and cook karte hai iska matlab they eat that. Okay? Its wood is such that it will not be affected by insects. Oh, very good. उसका wood उसकी जो लकड़ी है वो इस तरह की होती है. यस इट इज हैविंग द मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हेंस इट इज प्रूविंग कि वो उसको इंसेक्ट कुछ नहीं कर सकते. कीड़े मकोड़े आपने देखा होगा बहुत सारे प्लांट्स को इंसेक्ट्स बहुत बुरी तरह हार्म करते हैं. तो इसका वुड ऐसा होता है जिसको इंसेक्ट कुछ नहीं कर सकते. एनिमल्स इन दिस एरिया ईट द लीव्स ऑफ खिजारी एंड चिल्ड्रन लाइक यू प्ले इन इट शेड. यहाँ के जो भी एनिमल्स है वो इस पेड़ के पत्ते खाते हैं एंड जो भी बच्चे हैं आपकी तरह वो यहाँ पे उसकी छाव में खेलते हैं. ओके सो हियर वी हैव डन विथ अवर लेसन नंबर 4. ओके फोर्थ स्टैंडर्ड हैव यू अंडरस्टूड? यस मैम. ओके नाउ टेल मी नेम्स ऑफ सम वाइल्ड एनिमल्स. राइट देम इन योर चैट बॉक्स. Please, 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 chat box first. Write them in your chat box names of some wild animals. I am asking. चलो बी फास्ट. जस्ट टू टू थ्री नेम्स आर इनफ. प्लीज लायन टाइगर हिप्पो क्रोकोडाइल जैकल फॉक्स एलिफेंट. चलो चलो जल्दी लिखिए. Yes, snake can also be tiger, lions, yes. Okay.
tigers, lions, crocodiles, snake. Okay. And name some insects now. Name of some insects. Okay. Insect I'm asking. Houseflies, cockroaches, butterfly, grasshopper, mosquito, insect ant. Yes? Testicity fly lives in Democratic Republic of Congo. It causes the dreaded sleep sickness. It is written in my book. Okay, very good information. And red ant too. Okay. Ma'am, please don't share, it's a secret. Okay. And you have shared it? Only with my friends and family, ma'am. Okay. I also promised that they won't share the secret with anybody. Okay. Yes. Now, everyone, you can leave the class as we have only third and fourth standard students and we have completed their four lessons. Okay, so from when on Wednesday we will have our maths. Till now, bye bye everyone. Bye ma'am. Thank you ma'am. Bye. Okay, we will meet on Wednesday. Till then, bye bye. Bye ma'am. Bye. Adelaide. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Bye.